अब ब्राजील की जेल में कुत्तों को हटाकर बत्तखों से रखवाली करवाई जा रही है। और ये बत्तखें रिश्वतखोर नहीं है, क्योंकि डॉग्स को तो रिश्वत में कुछ खाना देकर बहलाया जा सकता है, लेकिन ये बत्तखें रिश्वत नहीं खाती और ये अपने इलाके में किसी को भी देखकर फौरन गाली बकना चिल्लाना शुरू कर देती हैं। इसीलिए इन सनकी बत्तखों को जेल की दीवारों के बीच में छोड़ दिया गया है, जहाँ ये दिन रात गश्त लगाती हैं। और अगर कोई गीदड़ कैदी भागने के लिए जरा सी हट करता है तो ये बत्तखें चीखना शुरू कर देती है। पीछे से पुलिस आकर कैदी का मोर बना देती है। अबे जेल हो गई या चिड़िया घर हो गया। और हाँ, इन बेचारियों को पालने का खर्चा भी कुत्तों से कम आता है, इसीलिए ये फैसला लिया गया है।